एबे पाणीपाग विभाग पक्षर पुणी लघुचाप को नहीं आसला बड़ सूचना। घनीभूत होइछि लघुचाप प्रभाव में 24 घंटा प्रबल बर्षिब। ओडिशा उपर यार प्रभाव 3 दिन पर्यंत देखा मिलिबो एवं 6 राज्य पुणी हाई अलर्ट जारी कला पाणीपाग विभाग। तेबे आगामी 24 घंटा मध्य लघुचाप प्रभाव में केउ सब राज्य मानकर केते प्रबल वर्षा हेबो एवं ओडिशार केउ सब जिला मानकु वर्षा संभावना नहीं पाणीपाग विभाग सूचना दैछि। निश्चय जानि रखंतु। ता पूर्वरु चैनल को नुआ करी आस्थिले चैनल को सब्सक्राइब करनथिले सब्सक्राइब करी घंटी बटन को दबाई रखंतु। सबु समय पाणीपाग जंत ताजा अपडेट पाई परिबे। तो भारतीय पाणीपाग केन्द्र मिलिथिबा सूचना अनुसार लघुचाप क्षेत्रटी एबे वेलमार लो प्रेशर रे परिणत होइछि एवं अधिक घनीभूत होई या आगकु गति करूछि बोली पाणीपाग विभाग सूचना दैछि। तबे यह परवर्ती समय डिप्रेशन रूप नहीं पारे बोली संभावना रहितबा बेले उपकूल छुईबा पूर्वरु या आहुरी घनीभूत हेबो बोली सूचना दिया जाइछि। प्रभाव में उपकूल जिला समेत उत्तर ओडिशा रे आज वर्षा संभावना रही हालुकारु मध्यम धरणर वर्षा नहीं सतर्क करिछि पाणीपाग विभाग। एपटे 4 राज्य पुणी हाई अलर्ट जारी होइछि। विशेषकर कर्णाटक, केरल, तमिलनाडु एवं आंध्र प्रदेश अधिकांश स्थान में प्रबल अति प्रबल वर्षा देखा मिलिबो। आज 30 तारिख पर्यंत पुडुचेरी प्रबल वर्षा हेबा नहीं सतर्क करिछि पाणीपाग विभाग। एपटे ओडिशा उपर यार प्रभाव किंचित देखा मिलिबो बोली सूचना दिया जाइछि। तबे ओडिशा रे वर्षार परिमाण हालुकारु मध्यम धरणर वर्षा हेबो एवं पाग कोहुला रहिबा नहीं सूचना जारी होइछि। विशेषकर उत्तर उपकूल समेत दक्षिण उपकूल जिला गुड़िक यार प्रभाव अधिक देखा मिलिबो। आगामी 3 ରୁ 4 घंटा मध्य वर्षा संभावना नहीं सतर्क करा जितुवा जिला मान मध्य रही गंजाम, गजपति, नयागढ़, खोर्धा, पुरी, मयूरभंज, बालेश्वर, भद्रक, जाजपुर, केन्द्रापड़ा और जगतसिंहपुर जिले में गोटे किंबा 2टी स्थान में हालुका किंबा मध्यम धरणर वर्षार संभावना रही अधिकांश स्थान पाग कोहुला रहिबा नहीं सूचना देछि पाणीपाग विभाग। सेपटे आगामी 24 घंटा मध्य राज्यर 13 जिला को पुणी वर्षा संभावना नहीं सूचना देछि पाणीपाग विभाग। तेबे से सब जिला गुड़िक होउछि बालेश्वर, भद्रक, केन्द्रापड़ा, जगतसिंहपुर, जाजपुर, कटक, खोर्धा, पुरी समेत कोरापुट, रायगड़ा, गजपति, गंजाम और नयागढ़ जिला वर्षा संभावना रही। तेबे हालुकारु मध्यम धरणर वर्षा नहीं आगामी 24 घंटा ए समस्त जिला मानकु सूचना जारी होइछि। वर्षार परिमाण कम रहिबो एवं गोटे 2टी स्थान में बिजुली घड़घड़ीर संभावना रही एवं आगामी 30 तारिख पर्यंत एभली स्थिति राज्यर उपकूल जिला समेत उत्तर और दक्षिण उपकूल जिला गुड़िक देखा मिलिबो बोली सूचना दिया जाइछि।